सिर्फ लकड़ ते प्लास्टिक इकट्ठा करते हैं पे इन्होंने इतनी अकल नहीं है बेवकूफा ने। जान तो कीमती कोई है चीज़। तौबा करेगी। इधर देखो भाई साहब है कि पोल्यूशन बन रहा है। मैं गया था उधर खुशबू पर भी गया। अच्छा सामने उधर कंडे रफ्तार है ना वो फिर ये बचे फस गए ने ऐसा फस गए सामने सारिया खतूने ने कड़ियां सामने गई देखे इस घर